यह गाय और उसका बछड़ा सारा दिन चरते हैं। मक्का उगाओ और उसे पानी दो। धीरे धीरे मक्का का पौधा बढ़ता है, लेकिन एक दिन एक बंदर तलवार लेकर आता है। वह मक्का के पेड़ को काटने लगता है। गायें यह सब देखती हैं और बंदर के पास आती हैं। बंदर के पास एक तलवार थी। उसने गाय पर हमला किया, उसे मार डाला। फिर गाय का बछड़ा यह सब देखता है, जोर जोर से रोने लगता है और पुलिस को बुलाता है। पुलिस आती है। बछड़ा रोते हुए सब बताता है। पुलिस बछड़े की बात मानती है। बंदर को जेल ले गए। क्या आपने लाइक नहीं किया?